हेलो एंड वेलकम, यू आर वाचिंग सनराइज टीवी। मैं हूँ आपकी प्रेजेंटर सरिता सबरवाल। आपके लिए लेकर आती हूँ हफ्ता भर प्रोग्राम जिसका नाम है आपकी किचन में। वैसे ये प्रोग्राम आप ही के द्वारा या आपकी सहायता, आपकी हेल्प से ही तैयार होता है। आप बुलाते हैं मुझे अपने घर में, कुछ ना कुछ सिखाते हैं और फिर वही चीज़ हम अपने सभी व्यूअर्स तक पहुंचा देते हैं। इस वक्त मैं हूँ कांची भाई गेटिया जी के घर में, जो ईस्ट लंदन गुड मेज में रहते हैं। इनसे ये हमारी पहली मुलाकात नहीं है। ये बहुत सोशल वर्कर हैं, कम्युनिटी में इनका बहुत बड़ा नाम है और कुछ ना कुछ शोज़ वगैरह ऑर्गेनाइज करते रहते हैं। आज ये हमें सिखाएंगे केनियन स्टाइल जीरा चिकन एंड इसके साथ साथ केनियन स्टाइल फिश करी। कांची भाई, वेलकम टू द शो। आप इस तरफ आ जाए तो सभी आपको देख पाएंगे। थैंक यू वेरी मच। कांची भाई, यू आर माय फोर्थ मेल होस्ट। अभी तक सभी लेडीज बुलाती हैं, सिर्फ 3 पहले मेन इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं और यू आर द फोर्थ वन। तो थैंक यू सो मच। सो आई वांट मोर मेन टू कम फॉरवर्ड एंड क्योंकि वैसे देखा जाए तो रेस्टोरेंट्स वगैरह में भी शेफ जो हैं वो मेल होते हैं, लेकिन घर में कुकिंग जो है ज्यादा लेडीज करती हैं। हमारे घर में तो हमारे घर में about 80-20 होता है ना, मतलब 80% आप करते हैं? नहीं, 20% जो मीट का डिपार्टमेंट जो है ना, नॉन वेज, ये मेरा डिपार्टमेंट है। बिकॉज मोस्ट ऑफ माई फैमिली आर वेजिटेरियंस। जो मेल जो फैमिली मेंबर्स है we eat। So आप ये प्रोग्राम देखते हैं कांची भाई? I watch it whenever I can. But then I always get the feedback from my wife because she is a regular watch, and she not only watches on Wednesday and Saturday, but she watches both days to recap. अच्छा, सैटरडे एंड वेडनेसडे शी वॉचेस। पर मैं बता दूं उन्हें कि फ्राइडे भी रिपीट होता है, एक बार ही नहीं 2 दफा, सुबह 8:30 बजे, शाम को 6:30 बजे। तो 4 बार ही आपको दूसरा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ आपकी किचन प्रोग्राम। ओके, तो आज आप हमें सिखा रहे हैं चिकन। मैं देख सकती हूँ कि ड्रम स्टिक्स यहाँ रखी हुई हैं एंड जो मैरिनेट किया हुआ है ऑलरेडी आपने, तो इसको कितने घंटे तक मैरिनेट किया? About 3 to 4 hours जो मैरिनेट करते हैं ना, तो it blends in properly and it marinates very nice. Okay, so मैं count कर रही थी about 10 drumsticks. Yeah, 10 is like for a small family, you know. It's right. So अगर 10 drumsticks आप बना रहे हैं तो उसके लिए हमने किस तरह से इसे मैरिनेट किया है, कितना कौन सा मसाला कितना डाला? Right. Okay, basically ये जो गरम मसाला है ना, is the first thing I use. Probably 2 spoons of this. Spread it around, sprinkle it around and sort of rub it in. Okay. फिर उसके बाद 2 teaspoons. Okay. Yeah. The same thing with this haldi. Haldi be same thing. I just sprinkle it and then rub it. Okay. About 1 teaspoon. Yeah. And we also use the lemon juice. Right. So lemon juice is actually the first thing you sprinkle before you do the masala and all that, because the lemon juice actually holds it. Yeah, about probably half a cup. Yeah, so it gives it, so it really blends in properly. Fine. And garam masala, haldi, and आपने कहा lemon juice and salt. And salt as well, yes. Salt to your taste. And what is the next step? Okay, basically we're going to do steam cooking, right? So I'll put some hot water in there already. सबसे पहले पानी डालना है। No oil, nothing. No, nothing. Normally we start with oil. Like this, because we are going to do steam cooking first, right? So basically you need the chicken without any oil at the moment. Okay. As you can see, the flavor is already coming out. The important thing is to settling down, you see. Okay, now it's almost ready. So now I'm going to get some olive oil. So we can put a few drops in there. Just very little. Altogether about 1 tablespoon? Yeah, about the size of this spoon. Serving spoon, okay. There's a bit of garlic. About 2 cloves, or you can say 1 teaspoon. Yeah? 1 teaspoon. Yeah. Okay. Bit of green chili. To your taste, maybe. Yeah. Mustard this out from Kenya. Chilies, a bit hotter. And some ginger. Now we put some jeera.
Basically, if you can just brush it with your hands. Now all you have to do, this is garam masala. Right, and it's homemade garam masala. Homemade garam masala. Whole jeera भी डालना है. And this powder. Whole cumin seeds, and this is jeera powder. So now you've got to really put about 5 or 6, because you have to put a lot of jeera in there. 4. So while this is happening, because it becomes a bit dry, so what we'll add some bit of water, so it doesn't. Right, now we're going to take the unhealthy option. Unhealthy option. Oh, butter. Because we have to put some butter in there. Okay. Without butter, I think it won't taste, because butter has got some salt in there. So I still haven't used the salt yet. At all, yeah. No. Because what we need to do. जिस marinade में आपने half a teaspoon डाला. That's right, yeah. 1/5 डाला, yeah. So, and थोड़ा सा salt. Yeah. So do we still have to cover it, or it's done? Yeah, I think what we'll do is just put a bit more drop of water. Yeah. Just cover it now. And cover it. Okay. Right, I think थोड़ा सेंटर में करते हैं ताकि वो जले नहीं. Right. Okay, जब तक ये बन रहा है तो मैं जल्दी से अपने व्यूअर्स को रिकैप देती हूँ. जी. अजी भाई ने जिस तरह से हमें सिखाया, उन्होंने 10 ड्रम स्टिक्स लिए हैं, और 10 ड्रम स्टिक्स को आपने सबसे पहले मैरिनेट करना है. मैरिनेट करने के लिए आपको चाहिए हाफ अ कप ऑफ लेमन जूस, या होल आप कह सकते हैं एक लेमन, और उसका जूस निकाल लीजिएगा. लेमन जूस सबसे पहले आपने चिकन के ऊपर डालना है. उसके बाद 1 टीस्पून ऑफ टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, एंड 2 टीस्पून ऑफ गरम मसाला, एंड थोड़ा सा सॉल्ट टू योर टेस्ट, या एक्चुअली जब कुक करना है उस वक्त भी सॉल्ट डालना है, तो हाफ अ टीस्पून ऑफ सॉल्ट आप उसमें डालेंगे, और उसे मैरिनेट करेंगे अबाउट 3 to 4 आवर्स के लिए. 3-4 घंटे के बाद मैरिनेट जब हो जाता है चिकन, तो आपने वॉक में डालना है हाफ अ कप ऑफ वाटर. वाटर डालने के बाद चिकन जो आपने मैरिनेट करके रखा है वो उसमें डाल दीजिएगा, और उसे आपने कुक करना है, स्टीम कुक करना है उतनी देर तक जब वो अपना कलर चेंज कर दे, यानी कि वाइट हो जाए, उसका जो चिकन का कलर है वो वाइट में तब्दील हो जाए. और उसके बाद आपने पानी सुखा देना है, जितना भी वॉक में पानी है उसे ड्राई कर दीजिएगा. और जब से अबाउट 1 or 2 टेबलस्पून पानी बीच में रह गया है, तो देन यू ऐड 1 टेबलस्पून ऑफ ऑलिव ऑयल, और ऑलिव ऑयल ऐड करने के बाद उससे थोड़ा सा और टर्न करना है, चिकन को थोड़ा कुक कीजिएगा. सो ऑलिव ऑयल डालने के बाद आपने बीच में ऐड करना है 1 टीस्पून ऑफ गार्लिक puree, and 1 teaspoon of ginger puree, and 1 teaspoon of green chilies crushed. अगर green chilies आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं. इसे थोड़ा सा और कुक होने दीजिएगा. जब आपको लगे कि खुशबू आनी शुरू हो चुकी है जिंजर एंड गार्लिक की भी, तो उसमें आपने ऐड करना है 2 teaspoons of जीरा cumin seeds whole, एंड उसके साथ ही 2 टीस्पून ऑफ गरम मसाला एंड 4 टीस्पून्स ऑफ ज़ीरा पाउडर. तो आप ये चीज़ें जब मिक्स कर लें बीच में, उसके साथ ही आपने ऐड करना है 50 ग्राम्स ऑफ बटर. इन्होंने 250 ग्राम्स की जो ब्लॉक था उसमें से 1/5 उसमें से लिया है बटर, और वो ऐड किया. एंड बटर ऐड करने के साथ ही आप थोड़ा सा बीच में सॉल्ट डालना चाहें तो डाल सकते हैं टू योर टेस्ट. अब ये सब डालने के बाद इसे थोड़ी देर और कुक करना है, और हिलाइए अच्छी तरह से. जब आपको लगे कि ग्रेवी बहुत अच्छी बन गई है और सारे मसाले जो हैं वो मिक्स हो गए, इसका मतलब कि आपका चिकन भी तैयार हो गया, और आप देखेंगे कि वो बटर जो आपने बनाया था वो घी में तब्दील हो गया, और वो भी अपना अलग सा हो गया है. इसका मतलब चिकन तैयार है. आप टेस्ट कर सकते हैं कि चिकन गल गया है या नहीं, और जब आपको लगे कि चिकन गल गया है तो दैट मीन्स द जीरा चिकन इज़ बिल्कुल रेडी. Okay, just pour it into the serving dish at the moment now.
जीरा चिकन बिल्कुल तैयार है। So the last thing which remains now, apart from tasting it, is just put a bit of decorations on it. Right. Some green chilies. Some people like green chilies on it. Right. सो स्टार्टर्स के लिए ज़ीरा चिकन बिल्कुल तैयार है और अब हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं। ब्रेक के उस पार हम सीखेंगे केनियन स्टाइल फिश करी। That's it, yeah. तो हमारे साथ बने रहिएगा।